हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग में आप लोग को स्वागत है। गैस मैं जा रहा हूँ आज सिटी से, मतलब मैं जा रहा हूँ छत्रपति शिवाजी से। मैं जा रहा हूँ आज हावड़ा, मतलब हो गया मुंबई से मेरा इंटरव्यू फर्स्ट राउंड हो गया, तो जा रहा था। तो गाइस सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि मैं डेली ब्लॉग का जो क्या होता है कैसे होता है मुझे नहीं पता, बट मैं कंटिन्यू करना चाह रहा हूँ। तो गाइस मेरा गलती जो भी हो रहा है तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं वो सही कर सकता हूँ। और सपोर्ट करते रहिए। और ये है नाइट वाला व्यू, वैसे आप लोग देखते रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हमको तरफ से टाटा।